हेलो दोस्तों, आज हमारे पास ये फर्राटा फैन रिपेयर होने के लिए आया है जो बहुत ही भयंकर वाला साउंड कर रहा है। ये देखो कुछ इस तरह से साउंड कर रहा है। तो दोस्तों इसके बेरिंग ख़राब हैं, हो सकता है इसकी साफट भी कटी हुई हो जिस तरह से ये साउंड कर रहा है। तो अब हम इसे पीछे की साइड से बैक कवर खोलेंगे और इसमें खोल के चेक कर लेते हैं कि इसमें ख़राबी क्या हुई है। तो मैंने बैक कवर के स्क्रू खोल लिए हैं पीछे वाले ढक्कन के। पीछे वाले ढक्कन को खोलने के लिए मैं साफट पे, सामने की साइड से साफट पे हल्का हल्का हथौड़ी से चोट मार लेता हूँ, जिससे पीछे वाला ढक्कन बाहर की तरफ निकल जाएगा। और ये इसका पीछे वाला कवर खुल चुका है। अब इसे बाहर की तरफ निकाल के देखते हैं कि इसमें बेरिंग ख़राब है कि साफट भी ख़राब है। तो ये देखो दोस्तों, इसका साफट कितनी बुरी तरह से कटा हुआ है। अब मैं आपको बाहर निकाल के ही दिखा देता हूँ एक बारी, ऐसे ठीक से नहीं दिख पा रहा है। तो अब बेरिंग पुलर लगा के मैं इसे पीछे की साइड से बेरिंग पुलर लगा के बेरिंग को बाहर निकाल लेंगे। इसका बेरिंग तो ख़राब है ही दोस्तों, साथ में साफट बहुत ज़्यादा कटी हुई है। ये देखो कितना भयंकर वाला कट लगा हुआ है। अब इसके बेरिंग को भी एक बारी बाहर निकाल लेंगे। तो कूलर की सहायता से मैं बेरिंग को बाहर निकाल लेता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ कि ये साफट का क्या हाल हुआ है। ये देखो कितने भयंकर तरीके से कटी हुई है। तो अब इसमें क्या होगा दोस्तों, अपने को लेथ मशीन पे ये साफट दोबारा से बनवानी होगी। इस पर मसाला भरवा के ब्रेजिंग करवाएंगे। तो मैं इसे लेके जाता हूँ खराद वाले के पास और इसकी खराद करवा लेते हैं। और खराद होने के बाद में इसकी साफट दोबारा से नई की तरह ओके हो गई है। अब इस पर बेरिंग लगाएंगे हम। तो मैंने ये लिया है इस पर बेरिंग लगाने के लिए 629 नंबर का बेरिंग है। ये बैक वाली सापट पे इसे लगा लेंगे, जो पीछे वाले ढक्कन में लगेगा पीछे वाली सापट की तरफ से। और सामने की साइड में इसमें लगेगा 6002 का बेरिंग। जो 6002 का बेरिंग है इसे सामने की तरफ लगा लेंगे। बेरिंग को सापट में डाल के और इसे हल्का सा किसी भी पाइप वाइप की सहायता से, मेरे पास पाइप है तो मैं इसमें पाइप डालूँगा और हल्का सा थोड़ी सी ठोकेंगे तो ये अपनी जगह पे सेट हो जाएगा। बेरिंग को कुछ इस तरह से सेट करने के बाद में ये देखो प्रॉपर तरीके से सेट हो गई है साफट पे बेरिंग। अब इसे वापस से मोटर में फिट कर लेते हैं। तो ये सामने वाला साइड रहेगा और इसे स्टेटर के अंदर से मोटर में दोबारा फिट कर लेते हैं। सामने का बेरिंग हो गया, पीछे से थोड़ा सा ठोक लेंगे हथौड़ी से। अब इसका पीछे का ढक्कन लगा लेते हैं। तो वायर को इस कट के अंदर से पीछे की तरफ निकाल के और इस ढक्कन को हथौड़ी से ठोक के सेट कर लेंगे। ढक्कन फिट हो गया है। अब इस पर स्क्रू लगा के टाइट कर देना है। स्क्रू लगाने के बाद में अपने को इसके कनेक्शन लगा के भी चेक कर लेना है, जिस पर कैपेसिटर लगा के सप्लाई देंगे। तो कनेक्शन करने के लिए जो इसके वायर हैं, इसमें से 4 वायर निकले हुए हैं, 2 ब्लैक और 2 रेड। अब एक ब्लैक वायर और एक रेड वायर, दोनों कॉइलों के एक एक वायर लेके दोनों को एक साथ में जोड़ देंगे। ये कॉमन वायर हो जाएगा। बचे 2 वायर पे कैपेसिटर लगा लेंगे। तो कैपेसिटर का एक वायर ब्लैक वाले वायर के साथ लगा देंगे और दूसरे वाला वायर रेड वाले वायर के साथ लगा देंगे और फिर इसे चला के देखते हैं। तो कैपेसिटर के कनेक्शन हो गए। अब कैपेसिटर को एक बार मैं इसमें रोक के और इसे चला के देख लेते हैं। ये कनेक्शन हो गए। अब सप्लाई के लिए जो कॉमन वायर बनाया था दोनों को एक साथ जोड़ के एक वायर उस पर लगाएंगे और दूसरे वाला वायर रेड वायर पे लगाएंगे। और ये देखो अच्छे से वर्क कर रहा है, कोई आवाज़ नहीं कर रहा। अब इस पर मेन लीड जोड़ लेते हैं। तो जिन 2 वायरों पे हमने सप्लाई लगाई है उस पर मेन लीड लगा देंगे। जो एक वायर लगाएंगे कॉमन वायर पे और दूसरे वाला वायर जो कैपेसिटर के साथ रेड वाला वायर है उस पर लगा देंगे। और सभी वायरों पे अच्छे से टेप लगा देंगे ताकि करंट लगने का डर ना रहे। अब टेप करने के बाद में इसके बैक कवर को भी लगा लेंगे। तो इसका बैक कवर हॉल की साइड मिला के बैक कवर लगा दिया। अब इस पर एक बार फिर सप्लाई देके दिखा के दिखाता हूँ मैं आपको।
और ये अच्छे से चल रहा है।